산협영TV입니다. भाजपा अकाली पहुंचे हैं सला कसम के घर जिम्मे इटा उटा चलिया कहते 30-35 बंदे ही जिन्हें अच्छ बैसबॉल तो लगा लाइया ही मगर उन्होंने बचा किया आ जाके मगर जे अगर बुआ ना धोने घर जनिया भी उन्होंने सट्टा ही ला सकते ही मगर उन्होंने बड़ा कुछ किया मगर उन्होंने समझाया भी गया बड़ा समझाया उन्होंने कहा कि देखो जी तुम चंगे नहीं गल करते पे मगर इन्होंने रिश्तेदारी की है वो कल भी कुछ ना कुछ कर सकती है कल भी बंदा देखो कि बंदे 4-5 बंदे लिया के घर भी किसी मार भी सकती है वो पापा जी जे लखन सिंह जी अगर डरे पे ने उन्होंने गल करा आप अज हाँ जी सरदार जी तुहाडा नाम की सुलख सिंह जी की गल जी जिवें तुहाडे घर आ गए इट्टां वट्टे चलाया जे 40-50 बंदे आ गए पे आ सारे मसला दसो की गल है ਸਾਡੇ ਘਰ ਮਹਾਰਾਜ ਲੜਾਈ ਪਾਉਂਦੇ ਤੇ ਉਹ ਕੌਣ ਪਾਉਂਦੇ ਨਾਮ ਹੁੰਦਾ ਕੁੱਕਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਮੁੰਡੇ ਹੈਗੇ 3-4 ਅੱਛਾ ਤੇ ਹੋਰ ਇਹ ਜਨਾਨੀ ਰਾਜੀ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਸਾਡੀ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਰੁਕੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੇਰਾ ਥਾਂ ਲੈਂਦੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਦਾ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਮੰਗਰ ਉਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਅੱਧ ਮੰਗਦੀ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਅੱਛਾ ਅੱਧ ਆਂਦੀ ਅੱਧਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਅੱਧਾ ਤੂੰ ਰੱਖ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਾਸੀ ਘਰ ਕਿਸੇ ਘਰ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਬਈ ਬੱਚੇ ਕਿੰਨੇ ਹੈਗੇ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ 3 ਆ ਜੀ 3 ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦੇ ਪਤਾ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ 14 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ 14 ਸਾਲਾਂ ਦਾ 14 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਵੱਡਾ 12 ਸਾਲ ਦਾ ਕਰਿਆ ਤੇ ਇੱਕ 11 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਤੇ ਕੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਓ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਹੀਂ ਨਿੱਕਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਾਉਣਾ ਵੱਡਾ ਵੱਡੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੰਮੀ ਤੂੰ ਉਧਰ ਨਾ ਜਾ ਵੱਡੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਨਾ ਜਾਇਆ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਅੱਛਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਲੜਾਈ ਪਾਉਂਦੀ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਗਈ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ 2-3 ਦਿਨ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਬਾਅਦ हाँ जी जिनों घरों गई है ठीक है जो आई रात को आई या दोपहर में आई उन्होंने जिनों क्या बच्चे पानी कर दे कुछ गल बोल दिए तो वो की गल की भी सी महाराज पानी कढ़न लग पैने बच्चे तो सानू आंदी भी इन्हां दे उन्हां बच्चों को कहती नौकर लगे उन्हां दे पानी क्यों कढ़ दे जो पानी तां तुहानू पता ही है नीवा थां मेरा अच्छा हैं कि वह फिर अहीं आख्या भी इन्हां दा घर नहीं हैगा कढ़न पानी कढ़ दे फिर की हो गया ਤਾਨੂੰ ਗਾਲਾ ਵਾਲਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਦੀ ਤੀਜੀ ਭਾਈ ਕੰਜਰਾ ਕੁੱਤਿਆ ਸਭ ਕੋ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਮੇਰੀ ਆ ਲੜਕੀ ਆਈ ਸੀ ਲਾਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਘੰਟਾ ਲੜਦੀ ਰਹੀ ਆ ਕਿਸ ਬੇਸ ਤੇ ਲੜਦੀ ਰਹੀ ਕੋਈ ਬੇਸ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਾ ਤੋਂ ਲੜਦੀ ਰਹੀ ਕਿ ਜਾਇਦਾਦ ਪਿੱਛੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿੰਨੋਂ ਗਾਲਾ ਵਾਲਾ ਕੱਢੀ ਗਈ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਮਰ ਜਾਏ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਟਾ ਜਿੰਨਾ ਜੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਤੰਗ ਕਰਦੀ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਇੱਥੇ ਕੂਨ ਨਹੀਂ ਹੀ ਮਾਸਾ ਦਿੰਦੀ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਤੀਲੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਚ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੀ ਤੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਮਾਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਸੀ ਇਧਰੋਂ ਇਹਦਾ ਆਈ ਕਲੇਸ਼ ਸਿਰ 'ਚ ਪਤੀਲੇ ਮਾਰ ਦੇਣੇ ਆਗਾ ਕੰਜਰਾ ਕੁੱਤਿਆ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਚਪੇੜਾ ਮਾਰਦੀ ਰਹੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪੁੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਪੁੱਤ ਕੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੜਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਸ਼ਰੂ ਪੀਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚਪੇੜਾ ਚਬੂੜਾ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਮਾਰ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਗੱਲ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਜਿੱਦਰੋਂ ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਨਾ ਮਾਸੀ ਆਪਣੀ ਦੇ ਘਰ ਆਣ ਕੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਚੁੱਕਦੀ ਸੀ ਮਾਰਦੀ ਕੁੱਟਦੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਚੰਗਾ ਬੋਲਦੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕੇ ਹਾਲੇ ਕੇ ਚਪੇੜਾ ਵੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਉਹਦੇ ਦੁੱਖੋਂ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ ਮਗਰ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਥਾਣੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਾਈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਤੰਗ ਕਰ ਦਈਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਅਸੀਂ ਥਾਣੇ ਵੀ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਥਾਣੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਡਾਂਗਾ ਚਪੇੜਾ ਚੁੜਵੋ ਹੋਰ ਮਰਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਬੜਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਸਾਡਾ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਨਾਨੀ ਹੁਣ ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਚੌਥਾ ਚੂਥਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਧਾ ਥਾਂ ਮੰਗਣ ਤੇ ਕਿਸ ਬੇਸ ਤੇ ਮੰਗ ਰਹੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਹੀ ਇਹੋ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਵੀ ਸਾਡੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੰਗ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹੋ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਕੜੀ ਤੋਂ ਕੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੀ ਮਹਿਤ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਗਲ ਪਵਾਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਉਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਉਹ ਖੁਦ ਕਹੇਗੀ ਜੀ ਮੈਂ ਯਾਰ ਖਾ ਲੈਣੀ ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਸੜ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਕੌਣ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਦੇ ਮਾਸੀ ਤੇ ਉਹ ਫੁੱਫੜ ਤੇ ਭੂਆ ਹੀ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਉਹ ਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਂ ਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਨਾਂ ਬੋਲੋ ਇੱਕ ਮਿੱਠੂ ਆ ਇੱਕ ਕੁੱਕਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰਾਜੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨੂੰਹ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ
अंजू कल कोई तेरे बच्चों या अपने बच्चों यार दे दे कोई देगी दे जिम्मेवार कौन होगा जी ओदा जिम्मेवार उही होणगे जी माए पुआ फुफड़ एक मिनट जी तेरा ना की जी काजी की जी लगते जी अपने मारती कुटदी सी सामने भाजी कुटदी तुसीं बचा नहीं कीता बचा भाजी इं करिए बचा सानू ठाणे फड़ा दिंदे हुंदे सी दादा बचाउंदा हुंदा रहे दादे नूं वी कहिंदी भी मेरे कपड़े लीड़े पाड़ के अपने ठाणे चल जांदे हुंदे सी जिम्मेवार कौन जिम्मेवार देखो जी जिवे घर पे कल फिर पै सकते पे भाजी राती फिर मुंडे नूं पे लखन सिंह तंग कर चिट्टीदारी मैं इन्हों जहर दे देना आप भी खा लेना ना लग गया उन्होंने नी धमकी दी सर थोड़ा पिछे हाँ जी भाई तेरा ना की है सूरज सूरज जी देखो जिम्मे रात इटा चलिया झगड़ा आया तो तेरी की लगते नहीं जी तेना झगड़ा आया जिन्ना झगड़ा आया वा वो तो मेरी चाची लगती है तो जेडे उन्होंने बैक साइड से होंगे वो भूआ लगती है चाची तरी पता लगता कि इतने टिकती भी रही उ जिम्मे आ गए तो तू जिम्मे गल कर दी गां गुल कर दी कि अपने घर वाले भी कोटती होंगी एक गल सही है हाँ जी भाजी ये सही है मगर तुहानू किवें पता लगा कि किवें उह लैके आए आ अपने रिश्तेदार लैके बंदे लैके आए ते उस टाइम तुसीं की कीता असीं कुछ नहीं कीता भाई अपना बचा ही करना सी असीं की कर सकदे सी जिवें ईरमान नाल अंदर बैठे रहे कोई गल नहीं जो करना परवाह च लेडीज भी हुंदी है जो इट्टां चलाईआं कोई चलाया ते तुसीं को कुछ नहीं कीता फोन नहीं कीता पुलिस नूं आपां पुलिस नूं फोन कीता अच्छा ते फिर मौके से फोन किया पुलिस आई सी अच्छा तो भज गई हाँ जी बाद चो कोठे से चढ़ के इटा मार मूर के बाहर भज गई किन्नी जाने गए थे घटो घट भाई भी पंजी जाने से तो उन्हें हाथ में कुछ है गए दातर ही तलवारा ही लगर वगैरह ये काबू कोई आ जाता ज कुछ भी आ जाता वो उन्होंने कतल कर देंगे तो कल मार के भज जाते तो उन्होंने पुलिस ने जिम्मे फोन किया कोई कार्रवाई ना करते तो फिर भी की करना है फिर आप भाई की कर सकते सारे मेरे पिछे लगे मैं भाई जांदा जांदा डिग गया मेरे मोटरसाइकल दी चैन उतर गई सी ओ रहंदे किथे ने रहंदे भाई आ बैक साइड दे हाडे घर अच्छा मगर तुसी तानू उहनां नूं खतरा हैगा हां जी तुसी हुण सरकार को की मांग करदे हो अहीं सरकार को इहो मांग करदे हां कि उहनां नूं सजा दित्ती जावे मगर इक गल दा हुण होर पता लग्गा जिवें तुहाडी चाची हैगी ऐ उह गलत राय जांदी उह रोकदा सी घर वाला ठीक है मारदी कुटदी सी कि सारिआं नूं परिवार दे विच उहनें पूरी नेरी लैणी जो थाणे दी रिपोर्ट करा देणी सी एक मिंट एक
चलो यार तू स्टार्ट कीती जिवें जी बचाव करके अपना जो कटिंग तो ठीक है जी। मगर चाली चाची जी घर भी रही जिमें घर आ मारती खोलती ही जिमें सब कुछ करती धनवी गाल करती बोलती जिमें हिस्सा लैन जिमें हिस्सा लैना कहीं मकान करा देनी जिमें हूँ गुंडे लैके आई पहले हूँ फिर भी गुंडे लैके आई तो सरकार को हम की मंग करते पे हो अं तो सरकार को हम मंग करते सजा दी जाए जो की ना सी चाची का हांजू तो उन्हें नाल के कौन कौन रही उन्होंने भूआ ही भूआ ही फुफड़ ही आपे जिम्मेवार मतलब बचाया जाए जी कि तुम इन्हों के लोगों के नौकर लगे जो भी बोली गई मैं चुप की फिरी लागे मैं नहीं कुछ किया बोली जी मुंडे फिर मैं क्या भी होर राजी के नौकर ला दे जाके जे यदा अपना उन्होंने घर है अपने घर उन्हें सफाई नहीं करनी मैंने कहें कि बहया तू इतने चुप करके मैं भी दस तू बगा जे तेरा घर नहीं आ तो फिर तू इधर की करना फिर उधर ही रह रात ही तू उधर रहन दी दस तेरा घर तू सफाई नहीं करनी अं तेन घरों क्ढन दे छोटे बच्चे सिखाउंदी पढ़ाउंदी ओदी भूआ कहिंदी आ कि इन्ना वड्डिआं दे मुंडिआं दे नाल डट के रहना वा अहीं कहिआ वी तुहाडे बच्चिआं नूं क्यों गलत राय दिंदी आ साडा घर वसण डिआ वसण दी क्यों जाड़न दी आ इहो गल्लों बस मुड़ के ओहदा पिल्लो आया दिओर आया फिर ओहदा फुफड़ आया फुफड़ तो बाद पता नहीं किन्ने क जाने साडे घर आ गए आण के इट्टे रोड़ छाप किते गा मेरे डैड दे भी गल पे है छाप किते गा मिठू मिठू दे मिठू राजी कुका ते को जो ती थाने फोन कीता पुलिस वाले आई ते की कारवाई कीती उस टाइम पुलिस वाले नु ही रिपोर्ट करके नहीं आई पुलिस फिर रात यहीं गए आ फिर दोबारे रात साडे घर उन्होंने बट्टे रोड़े चलाउन दे ते अहीं फिर पुलिस वाले नु उस मौके ते जाके रो पिट के लियाए आ कि साडे घर आण के वेखो फिर पुलिस वाले आए आ पुलिस वाले गली च ही रहे ते उत्थे खलोते ते भज गए अच्छा आउंदे साडे को कोठे थोड़ी है अच्छा साडा घर नीवा है आण के बट्टे रोड़े मारदे अच्छा ते आ मेरा भतीजा बैठा वा इन्नू राती ओती सरकार को की मांग करदे हो एहो ही मांग करदे कि साडे भतीजे नु बख्शन क्यों मारदे कुटदे आ मेरी मम्मी उधर आए कहते तू इन्हां दा नौकर लगा है तू पानी कढ़न लै ते उन्होंने मेरी नानी उन्होंने सिखा पढ़ा के उन्होंने कलाता इधर है ते बाद ना मम्मी मेरे ने उधर जाके दसिया ते वह केंद्र तू ही हर थानू वह केंद्र तू ही कह के काली नू बोले काली भूआ मेरी केंद्र ते साडे घरे भी पंजी मुंडे लिया के साडे बूए दे इट्टा रोड़ा मार के हाथियां तलवारा ना दातरा ना साडा चंगे ले बूआ नहीं खुला ही तो कुंडा वजा ही ते ओ चंगे ले अंदर वड़ के तार बज गया नहीं झगड़ा की चीज तो है जिवें उन्हें इट्टा वटे चलाए जे कल तलवार बूआ खुलांदा कल नू उन्होंने जे इन्हां नू मार मूर जांदा तो जिम्मेदार कौन आ जी जिम्मेदार मिठू ते राजी होर कौन सी कुक्का मगर तेरी मम्मी नूं इन्ना नहीं पता गा कि किसे घर आ के प्यार ना रहिंदा तू इसे उतकड़ा ते खैर ओह सारी उम्र रही इत्थे ते अज उहनूं की होया कि अपनी मासी घर रहना पै लिया बोलो अज मासी घर क्यों रह रही है भूआ घर क्यों रह रही है
ਲੜਦੇ ਹੀ ਲੜਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਧਰ ਪੜਾ ਸੁਣਾ ਦੇ।